नमस्कार, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्योंकि स्वास्थ्य जरूरी है, इसीलिए ये शो हम आपके लिए लेकर आते हैं। क्योंकि योगा से ही होगा, और होगा क्या कि स्लीप एपनिया ठीक होगा। मोहन जी हैं हमारे साथ। मोहन जी, स्वागत है आपका। नमस्कार गौरव जी। अच्छा मोहन जी, ये स्लीप एपनिया आजकल बहुत सुन रहे हैं, ये एग्जैक्टली क्या है और क्या योग में इसका इलाज है कुछ? एक्चुअल में योगा में ही इसका इलाज है। अच्छा। और अगर हम जो मेडिसिन के और इसके लिए जाने लगते हैं तो इसका कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। और ज़्यादा से ज़्यादा ये जबड़े का ऑपरेट करके इसको थोड़ा सा टेढ़ा बना देते हैं या कई बार मशीन सपोर्ट लगा देते हैं, वो कोई परमानेंट इलाज नहीं है। अगर योग का अभ्यास रूटीन में करते हैं तो स्लीप एपनिया पूरी तरह से ठीक हो जाता है। जब योगा से पूरी तरह से ठीक होने की गारंटी है? बिल्कुल। ठीक है, तो उसके लिए क्या क्या आ सकता है, एक बार जरा हमारे दर्शकों के लिए जिनको ये नहीं पता है कि ये एग्जैक्टली क्या है बीमारी, तो पहले जरा उसका थोड़ा सा बता दीजिए। देखो गौरव जी, क्या होता है ना, कई बार लोगों का कई कारण से वजन एबनॉर्मल बढ़ जाता है, और उसमें भी स्पेशली ये थ्रोट रीजन पर जब फैट ज़्यादा जम जाता है, डबल चिन बन जाता है, तो सोए हुए समय में ऐसे लोगों का जिनके थ्रोट रीजन में पूरा फैट जमा हुआ है, डबल चिन बना हुआ है, तो कई बार ये एक्सेस फैट एयर पाइप को प्रेस कर देता है। सोए हुए समय में वो बंद कर देता है। अब एयर पाइप बंद हो गया तो ऑक्सीजन जाना बंद हो गया। ऑक्सीजन अगर नहीं गया तो हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट ब्रेन को होता है, हार्ट को होता है। यहाँ सप्लाई जाना बंद हो गया तो समझ सकते हैं कि बिना ऑक्सीजन शरीर में एनर्जी बनता नहीं है। बिना एनर्जी ना तो हार्ट काम करेगा ना तो ब्रेन। तो इमीडिएट शरीर के अंदर बिल्कुल क्योटिक सिचुएशन हो जाता है, और एक तरह से स्ट्रोक जैसा सिचुएशन बनता है। ऐसे में एक ही पल में, एक ही झटके में ब्रेन के लाखों सेल्स मर जाते हैं। और इसका अगर ये फ्रीक्वेंसी बढ़ता रहा तो इससे ब्रेन स्ट्रोक आ सकता है, इससे हार्ट स्ट्रोक आ सकता है, ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, अल्जाइमर हो सकता है, इस तरह के कई सारे प्रॉब्लम हो सकता है, पूरे नर्वस सिस्टम डैमेज हो जाता है। चलिए, तो इतना आपने ये सब बोल के मुझे डरा दिया है, तो इसका उपाय बताइए कि जिन लोगों को ये समस्या है वो कैसे ठीक करें योगा से? समस्या बड़ा है लेकिन समाधान बहुत आसान है। समाधान ये है कि मैंने पहले भी कहा कि एवरीडे योग का अभ्यास करने, उसमें भी कुछ खास किस्म के अभ्यास, जिससे एक तो वजन कम हो, उसके लिए एक सूर्य नमस्कार का अभ्यास कर लेते हैं, और उसके बाद गले के रीजन पर एक्टिवेशन इफेक्ट आने वाले कुछ थ्रोट एक्सरसाइज, और कुछ आसन जिसमें थ्रोट रीजन पर स्ट्रेचिंग और कंट्रैक्शन के इफेक्ट्स आते हैं। तो इसके एक सीक्वेंस बना करके प्रैक्टिस करेंगे। सूर्य नमस्कार 2 मिनट का सीक्वेंस में बताऊंगा, दिखाऊंगा, और इसको नॉर्मल रूटीन में प्रैक्टिस करते समय 10-15 मिनट तक कर लें, और उसके बाद बाकी प्रैक्टिस तो बस 5 मिनट का भी नहीं है। ठीक, शुरू कर। आइए पहले सूर्य नमस्कार से ही शुरू कर लेते हैं, क्योंकि ओवरऑल वजन को भी कम करना है ना जी। नहीं तो ओनली थ्रोट में कम करने से बात नहीं बनेगी, नीचे से भरते हुए ऊपर तक आ गया है तो उसको भी कम करना है। उसके बाद फिर हम यहाँ फोकस करें। मेरी तरफ इशारा तो नहीं कर रहे हैं? नहीं, आप तो इतना फिट लग रहे हो, और जिनके जो स्लीप एपनिया होते हैं वो थोड़ा ज्यादा ही होते हैं। अच्छा ठीक है, नहीं किसी को ना हो इसीलिए हम ये लेकर आए हैं शो। आइए थोड़ा मैट में आगे के साइड में आएंगे और शुरू करते हैं। ऐसे दोनों हाथ को एक आपस में मिला करके रखेंगे, पैरों को भी एक आपस में मिला लें, और पूरी तरह से शरीर में ताकत को फील करते हुए सहज भाव के साथ एक बार लंबी श्वास भरेंगे। पूरी श्वास को खाली करें और श्वास भरते हुए दोनों हाथ को ऊपर ले जाएंगे। अच्छी अवेयरनेस के साथ ऊपर की ओर हाथ को ले जाएंगे, बॉडी को पूरी तरह से स्ट्रॉन्ग रखेंगे। फिर श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर जाएंगे। हाथों को सबसे लास्ट में नीचे ले जाना है, और एक बार हाथ नीचे जमीन तक पहुंच जाए तो सिर को अपने
सीन बोन की ओर ले जाना है। जिनको बैक में दर्द हो थोड़ा ऊपर ही रह सकते हैं पीठ को सीध रखते हुए, नहीं तो पूरा का पूरा नीचे। और फिर यहाँ से श्वास भरते हुए सिर को ऊपर उठाएं और बाएं पैर को पीछे ले जाएं, ऐसे आगे की ओर देखना है। और फिर श्वास छोड़ते हुए दोनों पैर को पीछे ले जाएंगे, इसको हम कहते हैं पर्वत आसन। एड़ियां जमीन पर, कमर ऊपर, पीठ सीधी, पेट अंदर, चेहरे पर सहजता को महसूस करते हुए सिर पर ब्लड सर्कुलेशन को अनुभव करेंगे। फिर यहाँ से अष्टांग आसन करेंगे और फिर यहाँ से ट्रांजिशन पोज के रूप में यूज करते हुए अष्टांग आसन को आगे की ओर बढ़े, स्विंग करते हुए। और फिर श्वास भरते हुए आगे से ऊपर भुजंग आसन। फिर टोज को कर्ल इन करते हुए अंदर की ओर ले आते हुए एड़ियों को जमीन पर लगाकर कमर ऊपर पर्वतासन। श्वास भरते हुए लेफ्ट लेग आगे, हल्का ऊपर देखेंगे। श्वास छोड़ते हुए दोनों पैर को आगे ले जाएंगे, गुलाम। और श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए वापस नमस्कार पोजीशन। फिर श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर जाएंगे। सूर्य नमस्कार है इसका नाम। एक तरह से ट्रेडिशनल टाइम में सूरज के सामने, धूप के सामने बैठ करके किया करते थे, इसीलिए इसका नाम सूर्य नमस्कार रहा। ऐसे इसके अभ्यास से शरीर के अंदर हीट जनरेशन इतने अच्छी तरह से बढ़ जाती है, शरीर के अंदर पूरा का पूरा फैट बर्न हो जाता है, जिससे शरीर के अंदर भी हीटिंग इफेक्ट आ जाता है। शायद ये भी एक कारण होगा इसका नाम सूर्य नमस्कार होने के पीछे। हालांकि इसमें मंत्र उच्चारण भी करते हैं, हमें अभी मंत्र की आवश्यकता नहीं है। और इस अभ्यास को अभी हमने एक सेट पूरा किया, राइट साइड से एक, लेफ्ट साइड से एक करते हुए, और इसको लगातार 10 मिनट 15 मिनट तक कर लेंगे तो बहुत अच्छा कार्डियो इफेक्ट आएगा, वजन कम करने में सहायता मिलेगा। और इसके साथ दूसरा सीरीज करेंगे, हाथ को गोल घुमाकर वापस। अब ये थ्रोट रीजन पर इफेक्ट ले आते हुए अभ्यास करेंगे। पैरों को हल्का सा खोल करके रखेंगे। श्वास भरते हुए चिन अप, स्ट्रेच योर थ्रोट। श्वास छोड़ते हुए चिन डाउन। श्वास भरते हुए ऊपर, अच्छी तरह से खिंचाव। श्वास छोड़ते हुए आगे, इनहेलिंग गो अप, एक्सहेलिंग डाउन, इनहेलिंग अप, एक्सहेलिंग डाउन, इनहेलिंग अप, एक्सहेलिंग डाउन। सेंटर पर आएंगे। इनहेल, एक्सहेलिंग, ड्रॉप योर हेड डाउन ऑन द राइट। Inhaling center, exhaling, drop your head down on the left. Inhaling center, exhaling down on the right. Inhaling center, exhaling left. Inhaling center, exhaling right. Inhale and exhale. Inhale and exhale. Inhale and exhale. ऐसे सेंटर पर लंबी सांस भरें। सांस छोड़ते हुए एक बार राइट साइड जाए, सांस भरते हुए सेंटर, सांस छोड़ते हुए लेफ्ट साइड, सांस भरते हुए सेंटर, श्वास छोड़ते हुए राइट साइड, श्वास भरते हुए सेंटर, श्वास छोड़ते हुए लेफ्ट साइड, श्वास भरते हुए राइट सेंटर, श्वास छोड़ते हुए फिर राइट। ऐसे 5-5 बार करेंगे अच्छी तरह से, नेक मसल्स पर ताकत को फील करते हुए वापस। अब इस बार फिर श्वास भरते हुए ऊपर जाकर आराम आराम से हाफ राइट एंड हाफ लेफ्ट रोटेट करेंगे। गले पर खिंचाव के साथ, गर्दन पर मसाज इफेक्ट के साथ पूरी तरह से प्रभाव को अनुभव करें। ये एक सीरीज है थ्रोट रीजन पर डिपॉजिटेड फैट को वहां से दूर करते हुए डबल चिन को प्रिवेंट करने का। और सेंटर पर आएंगे, फिर हथेली को अच्छी तरह से रॉबिंग करें और आराम आराम से थ्रोट का मसाज कर लें। थकान को रिलीज करना भी जरूरी है, तभी हीलिंग इफेक्ट आता है, तभी रिपेयरिंग इफेक्ट, मेंटेनेंस इफेक्ट आएगा। जैसे उस एरिया पर फिर गंदगी, फिर फैट, फिर वेस्टेज डिपॉजिट ना हो पाए। और वापस दूसरा एक अभ्यास है, जैसे माउथ एक्सरसाइज के पार्ट है। जैसे पूरा माउथ ओपन करेंगे,
इसमें 2-3 स्टेप्स इंक्लूड होते हैं। एक तो ओपन, हमने सूर्य नमस्कार करा और एक नेक और थ्रोट का एक्सरसाइज किया, और ये मुंह और जवड़े के प्रयोग से, इसके सपोर्ट से थ्रोट रीजन पर फैट को बर्न करने का एक सीरीज और करेंगे। आराम से मुंह को खोल लीजिए, जितना बड़ा खोल सकते हैं, फिर बंद करेंगे, फिर खोलेंगे, इस तरह से। दस 20 बार भी करेंगे, बहुत थकान आ जाता है, ऐसे फैट भी अच्छे से बर्न हो जाएगा। और फिर जॉज को राइट एंड लेफ्ट मूव करें। बस, और लंबी गहरी सांस लें, पूरी सहजता के साथ रिलैक्स। अब यहाँ से कुछ आसन्स के सीरीज करते हैं जिसका डायरेक्ट इफेक्ट ये थ्रोट रीजन पर फैट डिपोजिशन को प्रिवेंट करने के लिए होने वाला है। आइए इसके लिए श्वास भरते हुए पुनः हाथ को ऊपर की ओर ले जाएंगे। Exhaling, go down, and then as you go down, कई लोग अपने हाथ नीचे पहुंचा भी नहीं पाते हैं। मेरा भी नहीं पहुंच रहा है। कोई बात नहीं, और जितना हो सके इसमें गले पर खिंचाव के साथ आगे की ओर देखते हुए कर लेंगे, और यहाँ से पीछे चले जाएंगे। As you go back, knees down, chest and chin down, और फिर यहाँ से भुजंग आसन, यहाँ रुकेंगे। लंबी लंबी श्वास, कोहनी को थोड़ा सा मोड़ कर रखें, गले पर खिंचाव, लंबी लंबी श्वास, कम से कम 20 ब्रेथ तक यहाँ रुकेंगे, प्रभाव को अनुभव करेंगे। गले पर आए हुए खिंचाव के साथ गले पर डिपॉजिटेड फैट को दूर करने में शरीर को हेल्प मिलता है। लंबी लंबी श्वास, एंड एक्सहेलिंग डाउन। एक बार और रिपीट करते हैं। इनहेल टू गो अप, and exhaling down। और इस बार दोनों हाथ को थाइस के नीचे रखेंगे, आगे की ओर देखें और दोनों पैरों को ऊपर उठाएं। Chin up, come up from the front, अच्छी अवेयरनेस। पैरों को पूरी तरह से स्ट्रेट रखकर, स्ट्रॉन्ग रखकर, गले पर खिंचाव के साथ आगे और ऊपर, धीरे से वापस। इस बार फिर दोनों हाथ से दोनों पैरों को पकड़ लेंगे, पैरों को मोड़ करके फिर जितना ऊपर उठ सकें ऊपर उठेंगे, धनुरासन। इनहेलिंग, गो अप, इस आसन के लाभ और भी कई सारे हैं। पेट कम करने में भी लाभकारी है, पीठ के दर्द को भी दूर करा देता है, ये साइड बेनिफिट है। और वापस फिर पैरों को स्ट्रेट रखने के बाद दोनों हथेली को शोल्डर्स के नीचे जमीन पर, फिर पर्वतासन पर आकर दोनों पैरों को आगे ले जाएंगे और बैठकर पैरों को स्ट्रेट रखेंगे। गहरी श्वास लें, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर जाएंगे जितना जा सकें। जैसे अभी मैं पूरा अंगूठा को भी पकड़ पाता हूँ या पूरा पंजा भी पकड़ पाता हूँ, या इससे थोड़ा और आगे भी जा सकता हूँ। कई लोगों के लिए ये मुश्किल हो जाता है। मेरे हाथ तो यहीं तक पहुँच रहे हैं। तो कोई बात नहीं, आप जितना कर पा रहे हैं, इवन अंगूठा को ना पकड़ पा रहे हो तो एंकल को पकड़ लीजिए, आगे की ओर देखिए, थोड़ी देर यहाँ रुकिए, लंबी लंबी श्वास, सीन आउट करते हुए पूरी अवेयरनेस, अच्छी अवेयरनेस के साथ फिर हाथ को ऊपर उठाकर गोल घुमाएं, दोनों हाथ को पीछे जमीन पर रखेंगे। अब ये रिवर्स प्लैंक करेंगे, ऐसे पैरों को मिला करके ऐसे ही गले पर खिंचाव ले आते हैं, लंबी लंबी श्वास, अच्छी अवेयरनेस,
पूरी तरह से प्रभाव को अनुभव करते हुए मिडिल बॉडी को टाइट और स्ट्रॉन्ग रखकर कम से कम 20 से 30 सेकंड तक यहाँ रुक सकते हैं। पूरी ताकत के साथ रेजिस्टेंस को, प्रभाव को अनुभव करते हुए वापस आ जाएंगे और वापस आकर के एक बार पीठ के बल पर लेट जाएं। दोनों हाथ से घुटनों को पकड़ लें। रेज योर हेड अप, ट्राई टू टच योर नी विद योर सीन। सिर को ऊपर उठाकर अपने घुटनों को थोड़ी से छूने का प्रयास और वापस। ये कॉम्प्लीमेंट करना है। पहले आपने खींचा था, अभी इस बार दबाव क्रिएट किया, अब फिर खींचेंगे चक्रासन करते हुए। हाथ को सिर के दोनों साइड में रखेंगे। कई लोग तो चक्रासन कर नहीं पाते हैं, उनके लिए आधा चक्रासन करना है। ऐसे सिर को टिकाएंगे जमीन पर, गले पर खिंचाव के साथ इतना उठेंगे और जो उठ पाते हैं पूरा ऐसे ऊपर उठेंगे। और धीरे से वापस। इतने वापस आने के बाद फिर दोनों हाथ को सिर के नीचे रखें, दोनों पैरों को मोड़ करके ही रखें और आराम से दाईं ओर पैरों को ले जाएं, बाईं ओर देखें। धीरे से प्रभाव को अनुभव करेंगे। पूरी तरह से मेरुदंड के साथ साथ गले और गर्दन तक आए हुए प्रभाव को अनुभव करें। ये एक हिसाब से रिलैक्सेशन अभ्यास है। ओवरऑल लचकता को बढ़ाएगा, समग्र में शरीर पर सहजता को, आनंद अनुभूति को बढ़ाएगा। थकान को उतारने के लिए ये प्रभावकारी होगा। पूरी अवेयरनेस। ऐसे ही दूसरी बार भी कर लें। श्वास भरते हुए सेंटर पर आकर श्वास छोड़ते हुए दूसरी ओर जाए। अच्छी अवेयरनेस। धीरे से सेंटर पर आकर पैरों को स्ट्रेट रखेंगे, हाथ को ऊपर ले जाएंगे। शरीर को स्ट्रेच करते हुए हाथों को गोल घुमाकर थोड़ी देर विश्राम करेंगे, क्योंकि लास्ट में विश्राम इसीलिए जरूरी है कि पूरे अभ्यास काल के दौरान जो भी थकान आया होगा वो पूरी तरह से रिलीज हो जाए, जिससे हीलिंग का काम अच्छी तरह से हो पाए। हीलिंग, रिपेयरिंग, मेंटेनेंस और ऑप्टिमाइजेशन। क्योंकि जब हम लोग थकने वाले अभ्यास करते हैं, शरीर के अंदर सिंपैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के एक्टिवेशन में शरीर अंदर फैट को बर्न करता है, कैलोरी कंजप्शन को बढ़ाता है, मोटापा को कम करने में ये सहायक हो जाता है। ऊर्जा का स्तर बढ़ने के कारण से मेहनत करने में थकान नहीं महसूस होती है, लेकिन इसको फिर कूल डाउन और रिलैक्स या नॉर्मल करना ज़रूरी है। नहीं तो शरीर का हीलिंग का काम, रिपेयरिंग का काम, मेंटेनेंस का काम, ऑप्टिमाइजेशन का काम सही से नहीं हो पाता है। इसीलिए लास्ट में रिलैक्स करना होता है, जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करते हुए स्लीप एपनिया को ठीक करने में शरीर को मदद करे। और सहज भाव के साथ बंद आंखों से कंफर्ट को अनुभव करते हुए धीरे से अब बायां करवट लेकर बैठ जाएंगे। बस इतना ही करना है। थैंक यू वेरी मच। नमस्ते।